Hello everyone, my name is Mubashir Amjad and welcome to my channel Mubashir GFX। So आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग डिवाइस के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है UMIDIGI One Pro। तो ये फ़ोन हमें पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 25,000 के अमाउंट में मिल जाता है और इसमें हमें मिलता क्या क्या है वो भी हम डिस्कस करते हैं। इसमें हमें एज यूजुअल इसका स्टफ मिलता है लाइक फास्ट चार्जर, USB Type-C केबल एंड सिम पिन। सो इट्स यूजुअल। सो हमें इसमें इसका प्रोटेक्टर भी मिलता है एंड बैक कवर भी मिलता है। और जो हमें इसमें बहुत ही आला चीज़ मिलती है वो ये है कि हमें इसमें NFC वायरलेस चार्जर मिलता है, मतलब ये पैड मिलता है जिसके ऊपर रखते ही मोबाइल चार्ज करना स्टार्ट कर देता है। वाओ, इट्स गुड। So 3.5 mm हेडफोन जैक, नोटिफिकेशन LED, स्टीरियो सेटअप फिंगरप्रिंट, फेस अनलॉक सेंसर। वाह, स्टीरियो सेटअप फिंगरप्रिंट में हमें मिलता है कि वहीं से पावर ऑन, पावर ऑफ और फिंगरप्रिंट। स्टार्ट करते हैं इसकी रिव्यू वीडियो। सो लेट्स स्टार्ट।